हेलो गाइस, देखिए मैंने चंपा के फ्लावर्स डाल दिए इस लैम्प में एंड कितने प्यारे से लग रहे हैं। हाउस लुकिंग सो ब्यूटीफुल। आप भी ऐसे अपने घर को डेकोरेट कर सकते हो। देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं। मैंने तो अंदर की तरफ लगाया, आप बाहर भी लगा सकते हो। एंड ये डेकोरेशन आइडियाज़ आप भी क्रिएट कर सकते हो अपने घर को बहुत प्यारा प्यारा बनाने के लिए। ये मैंने रेलिंग्स में लगा दिया। थैंक यू सो मच।